तो आज मैं आपको दुनिया के 5 सबसे खतरनाक रेलवे रास्तों के बारे में बताने जा रहा हूँ, जहाँ सफर करना मतलब मौत को दावत देने जैसा है। फिर भी लोग अपनी जान को दांव पर लगाकर इन खतरनाक रास्तों पर सफर करते हैं। क्विंजिंग रेलवे, यह पहली रेलवे लाइन है जो तिब्बत और चाइना को आपस में जोड़ती है। यह दुनिया की सबसे ऊंचाई पर बनी रेलवे लाइन है, जिसकी वजह से लोगों को इसमें सफर करते समय काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ऊंचाई पर होने की वजह से यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से लोगों को सांस लेने में परेशानी का सामना करना पड़ता है। हालांकि इंजीनियर्स ने इसका समाधान निकाल लिया। उन्होंने ट्रेन के अंदर प्लेन के जैसे ऑक्सीजन सिस्टम लगा दिए। आर्गो रेलवे, ये ट्रेन पहाड़ियों की चोटियों से होकर गुजरती है, जिसके एक और बड़ी बड़ी पहाड़ियाँ वहीं दूसरी और गहरी खाई होती है, जिसे अपनी आंखों से देखकर लोगों का दिल डर से सहम जाता है। अगर इतना कुछ जानने के बाद भी आप इस ट्रेन से सफर करने की हिम्मत कर लेते हो, तो खेतों के ऊपर से गुजरते समय आपको इतने खूबसूरत नज़ारे देखने को मिलेंगे, जिसे आप अपनी पूरी लाइफ में कभी नहीं भूल पाओगे। गिसबॉर्न रेलवे, इस ट्रेन रास्ते की सबसे बड़ी परेशानी ये है कि यहाँ कभी भी ट्रेन और प्लेन के बीच में बड़ी दुर्घटना हो सकती है, क्योंकि ये रेलवे ट्रैक एरोप्लेन रनवे से होकर गुजरता है। यहाँ पर रोज 50 से ज्यादा प्लेन आते जाते रहते हैं। इस वजह से इस ट्रैक का ध्यान काफी सावधानी से करना पड़ता है। दोस्तों, क्या आपने लाइफ में सबसे पहले ट्रेन का सफर किया था या फिर प्लेन का? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ट्रेन टू द क्लाउड, अगर आपको ऊंचाई से डर लगता है तो आप कभी भी इस ट्रेन में सफर करने की हिम्मत नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये दुनिया के सबसे ऊंचे रेलवे ट्रैक में से एक है, जहां ट्रेन पुल पर से गुजरते हुए ऐसी लगती है जैसे वो हवा में तैर रही हो। अगर आप इस ट्रेन का टिकट लेना चाहते हो तो आपको 13,850 फीट ऊंचाई पर चढ़ने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। चेनाब रेलवे ब्रिज, जब ट्रेन इस ब्रिज से होकर गुजरती है तो लोगों को दुनिया का सबसे खतरनाक नजारा देखने को मिलता है, क्योंकि ये पुल चेनाब नदी के काफी ऊपर बना हुआ है, जो कि स्टेच्यू ऑफ लिबर्टी से 4 गुना बड़ा और आईफेल टावर से 200 फीट ऊंचा है, जिससे आपको अंदाजा लग गया होगा कि कमजोर दिल वाले इसमें सफर क्यों नहीं करते। दोस्तों, क्या आपको पता? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, और वीडियो के नीचे एक लाल बटन है, उस पर क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।